रहीम अस्सलाम वालेकुम। न्यू अपडेट के साथ महकमा मौसमिया की ताज़ा रपोर्ट। नाज़रीन, आप इस वक्त देख सकते हैं पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में ज़बरदस्त बारिश का सिलसिला जारी है। दूसरी तरफ मतला जुस्पी तौर पर अवरूद है और एमरकान राजनपुर के आसपास इलाकों में कहीं गहरे बादल मौजूद है और बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है। और मजीद आज रात दोपहर को एक मतलब फिर से पंजाब वालों तैयारी पकड़ लो, एक मतलब फिर से मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद हैं। इस वक्त सैटेलाइट पर नज़र डालें तो इस वक्त बारिश का सिलसिला जारी है, बड़ा ज़बरदस्त बारिश का सिलसिला जारी है, जिसमें लाहौर, फैसलाबाद, गुजरावाला के इलाके शामिल है। साथ फरुखाबाद, हाफसाबाद, गुजरावाला इन इलाकों में तेज़ और आंधी के साथ कुछ देर के बाद एक गरज चमक का तूफान खैबर पख्तूनख्वा से आ रहा है जो पंजाब में दाखिल होगा। पंजाब में मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद हैं। ऐसा भी सिस्टम एक्टिव हो चुके हैं और आज रात को मजीद गरज चमक के साथ तेज़ और आंधी के साथ बारिश के इम्कान मौजूद हैं। तफसीलात से जाने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। इस वक्त आप देख सकते हैं सैटेलाइट के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे लाहौर, गुजरावाला, फैसलाबाद, साहिवाल, शौकोट और बाबा में शदीद किस्म की बारिश के इम्कान मौजूद हैं। दूसरी तरफ इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल वाले भी तैयारी पकड़ लें। जेलम, गुजरात, गुजरावाला वाले में मजीद कुछ देर के बाद मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद हैं। जबकि लिया, मुल्तान, बावलपुर, जामपुर, डेरा गाजी खान ये भी तैयारी पकड़ लें। रहमर खान, सादकाबाद, ज़ाहिर पीर, इकबालाबाद और शरीफ ये भी बारिश के लिए तैयारी पकड़ है। दूसरी तरफ बावलपुर डिवीज़न, किला टिलावर, रोही, चोले, सपट्टी, खैरपुर, टांगा वाली इन इलाकों में कुछ देर के बाद तेज़ और आंधी के साथ मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद हैं। याद रखें आज मुल्तान, रहमर खान, सादकाबाद, ज़ाहिर पीर, इकबालाबाद और शरीफ बावलपुर डिवीज़न, जबकि बावनगर, हरुणाबाद, चिश्तियाँ, बूढ़ेवाला, आरेवाला, पाकपतान, मेलसी, लाहौर, गुजरावाला, सियालकोट, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, खित्ते, पोटवाल इन इलाकों में तेज़ हवा आंधी के साथ मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद है। मजीद इसमें शिद्दत आने के इम्कान मौजूद है। ये सिस्टम रात तक जारी रहेगा। रात 1 या 2 बजे के दरमियान एक मतलब फिर से गरज चमक के बादल बनना शुरू होंगे। जो डेवलपमेंट रहमर खान, सादकाबाद से शुरू होगी, दूसरी तरफ साहिवाल से। यहाँ पे आज रात को मजीद मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद है, जिसमें आज रात रहमर खान, सादकाबाद, राजनपुर, जामपुर, फाजलपुर और कोई सुलेमान बेल्ट तक, मुल्तान, शुजाबाद, कोटादू, सनावा, लिया, बखर, तोंसा शरीफ, बावलपुर, बाबानगर, साहिवाल, फैसलाबाद, शौकोट, मुल्तान, सरगोदा, गुजरावाला, लाहौर और सियालकोट में मजीद आज रात को मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद है। कल 31 अगस्त के दरमियान भी पंजाब के तमाम इलाकों में मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद हैं। याद रखें इम्कान मौजूद हैं, जहाँ जहाँ डेवलपमेंट बनने के इम्कान हो वहाँ शिद्दत व ज़बरदस्त मूसलाधार बारिश देखने को मिलेगी, क्योंकि मानसून की हवाएं इस वक्त पूरे पंजाब में आज रात से मजीद शिद्दत के साथ दाखिल होंगी और कल रात एक खैबर पख्तूनख्वा में गरज चमक का तूफान बनेगा जो पूरे पंजाब में रोन लगेगा, जिसमें पंजाब के बलाई, वसी और जनूबी इलाकों में शदीद किस्म की बारिशें देखने को मिलेगी। कल रात के दरमियान शदीद बारिशें जिसमें लाहौर, सियालकोट, गुजरावाला के इलाके शामिल हैं, इलाकों में मजीद मूसलाधार बारिश होने के इम्कान मौजूद हैं। ये सिस्टम 1 या 2 दिसंबर तक जारी रहेगा, जिससे कहीं हल्के से दरमियानी के तेज़ बारिशों का सिलसिला भी रहेगा। इसके बाद एक और ताकतवर सिलसिला भी आ रहा है पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में, जो ज़बरदस्त डेवलपमेंट होने के इम्कान मौजूद हैं। 1 या 2 दिसंबर के दरमियान ज़बरदस्त मूसलाधार बारिशें होंगी, जिसमें शदीद किस्म की बारिशें देखने को मिलेंगी। याद रखें ये आने वाले 24 से 48 घंटों दौरान पंजाब में मजीद मूसलाधार बारिश होगी।